हेलो दोस्तों, तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे आस्क डॉक्टर मक्कड़ चैनल को और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आप देख सकें हमारी लेटेस्ट वीडियोस टाइनेटस सबसे क्या पहले। होता है? आज का हमारा टॉपिक जैसे कि टाइनेटस है। टाइनेटस एक तरह की बीमारी नहीं है, ये लक्षण है जो कि व्यक्ति विशेष को भी महसूस होते हैं। इसमें क्या है, टाइनेटस में आपको एक तरह की आवाज़ आ रही है। ये आवाज़ टस टस की तरह भी हो सकती है, गर्जने जैसी भी हो सकती है, बर्जने जैसी भी हो सकती है, हमिंग जैसी भी हो सकती है, जैसे कि बर्ड्स में आती हैं, जहाँ रोरिंग जैसी भी हो सकती है, जैसे शेर दहाड़ता है। ये तो अगर तो ये आवाज़ सिर्फ आपको महसूस हो रही है तो उसको हम कहते हैं टाइनेटस, जो कि सब्जेक्टिव है, कि सब्जेक्ट विशेष या व्यक्ति विशेष को महसूस होता है। अगर वो आवाज़ बाकियों को भी महसूस हो रही है, वो ऑब्जेक्टिव है, यानी कि वो कोई चीज़ से आ रही है, तो उस चीज़ को अगर हम हटा देंगे वो चली जाएगी। वहाँ टाइनेटस आपको कहीं भी किसी भी जगह किसी भी कारण आ सकती है। कानों में कईयों को खाली कमरे में ये ज़्यादा महसूस होती है, अकेलेपन में ज़्यादा महसूस होती है, कईयों को हर जगह महसूस होती है। डॉक्टर साहब, टाइनेटस के क्या कारण होते हैं? देखो, टाइनाइटिस के कारण बहुत ज़्यादा हो सकते हैं। कई बारी हम नहाने जाते हैं किसी एक तालाब में थोड़ा सा पानी कान में आ गया, उससे भी लोगों के कानों में आवाज़ें आनी शुरू हो जाती है, जब कान बंद होना शुरू हो जाते हैं। अगर आपके कानों में कभी इन्फेक्शन हुआ हो और वो इन्फेक्शन को आपने अच्छी तरह इलाज ना कराया हो, उससे भी आपको टाइनाइटिस हो सकता है। इसके अलावा आप अगर ईयरफोन का बहुत ज़्यादा प्रयोग कर रहे हो, उससे भी टाइनाइटिस हो सकता है। डीजे डूजे अगर आपके घर के पास ज़्यादा चलते हैं, जहाँ आप बहुत ज़्यादा लाउड म्यूज़िक सुनते हो, उससे भी टाइनाइटिस हो सकता है। रेशा, जुकाम या एलर्जी से भी लोगों को टाइनाइटिस की समस्या उत्पन्न हो जाती है। इसके अलावा कई लोगों में कैल्शियम की कमी होती है, कैल्शियम की कमी होने से भी टाइनाइटिस हो सकता है। अगर कैल्शियम बहुत ज़्यादा खा लिया, उससे भी टाइनाइटिस हो सकता है। डॉक्टर साहब, टाइनेटस के क्या लक्षण हैं? देखो, टाइनाइटिस का सबसे बड़ा लक्षण तो ये है कि इसमें आपको कान में आवाज़ आती है, जो कि सब्जेक्टिव होती है, ना कि ऑब्जेक्टिव होती है। सब्जेक्टिव का मतलब कि यहाँ उसी व्यक्ति को ये महसूस हो रही है, लोगों को उसी कमरे में बैठकर वो आवाज़ महसूस नहीं हो रही। अब इस आवाज़ के कारण क्या होगा, उस व्यक्ति को चिड़चिड़ापन आ जाएगा, डिप्रेशन होने लग पड़ेगा, एक कंसंट्रेशन उसको डिफ़िकल्ट हो जाएगी। मान लो कोई बच्चा पढ़ने वाला है, उसके कान में सा सा की आवाज़ आती रहे, तो उसको पढ़ने में कंसंट्रेशन करने में डिफ़िकल्टी होगी। दूसरा, अगर आप किसी की कोई बात सुन रहे हो, आपको ये नहीं पता लगेगा ये आप दाहिनी तरफ से सुन रहे हो कि बाहिनी तरफ से सुन रहे हो। दूसरा, आवाज़ें सुनने में भी आपको थोड़ी सी परेशानी होगी। इसके अलावा ये इसमें और सिम्टम क्या होते हैं, जैसे कि आपके कानों में जूम कर कर साउंड आ रही है, या एक मक्खी जैसी भिनभिनाने जैसी आ रही है, या रोरिंग जैसे कुछ गूंज रहा है वैसी आ रही है, या कोई दहाड़ रहा है वैसे आ रही है, या कानों में टस टस जैसी आवाज़ें आ रही हैं। डॉक्टर साहब, टाइनेटस से कैसे बचा जा सकता है? देखो, टाइनाइटिस से बचने के में सबसे पहले तो अगर आप देखो तो आपको लाउड स्पीकर नहीं यूज़ करने चाहिए घर में, या डीजे जहाँ बहुत लाउड आवाज़ चल रही है उसको थोड़ा सा बचना चाहिए। उसके अलावा आपको ईयरबड का उपयोग सिर्फ आपको जॉनसन या अच्छी कंपनियों का करना चाहिए। कोई सार्वजनिक या जेनरिक ईयरबड नहीं यूज़ करने चाहिए, क्योंकि वो सर्जिकल कॉटन को धोकर दोबारा यूज़ में ले लेते हैं। अगर आप स्मोकिंग कर रहे हो तो आपको स्मोकिंग छोड़ देनी चाहिए या कम कर देनी चाहिए। इसके अलावा अगर आपको टेंशन या स्ट्रेस है, या टेंशन या स्ट्रेस का भी आपको प्रॉपर इलाज कराना चाहिए। अगर आपके कान में मान लो इन्फेक्शन हो गया, उसको सही टाइम पर जाकर डॉक्टर से इलाज कराना चाहिए। उसको लटकाना नहीं चाहिए आपको। तो केमिस्ट्री से जाकर कोई एक दो दवा लेकर दवा नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि कान के इन्फेक्शन के बहुत ज़्यादा कारण होते हैं। अगर आपको बीपी बहुत हाई हो रहा है, उससे भी टाइनाइटिस हो सकता है। आपको बीपी को कंट्रोल करना चाहिए। अभी बीपी होता क्यों है, ये कोलेस्ट्रॉल की वजह से होता है। अगर जिन लोगों में कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है, उनके भी कान में देखा गया है कि प्रॉब्लम बढ़ जाती है। उनको अपना कोलेस्ट्रॉल मैनेज करना चाहिए। कानों में
आप कभी भी कोई मैच स्टिक या हेयर पिन के साथ कान को साफ करने की कोशिश मत करो, क्योंकि उससे खतरा उत्पन्न हो जाता है कि ये खराब हो जाएगा। डॉक्टर साहब टाइनेटस में होम्योपैथिक का क्या रोल है? देखो, टाइनेटस में अगर हम देखें कि होम्योपैथी क्योर कर देती है, हमने 2-3 वीडियो पाई भी है पेशेंट की, अगर आप चेक करो वो इस पर पूरी तरह ठीक हुए हैं। होम्योपैथी में क्या है कि आपका व्यक्ति विशेष की दवा ढूंढकर फिर आपका इलाज शुरू किया जाता है। इसमें क्या है कि आप वो कारण ढूंढते हैं, हम रूट कोज ढूंढते हैं, जिसकी वजह से आपको ये हो गया, ये एक्स्ट्रा ब्लड लॉस करने होने की वजह से भी आपको टाइनाइटिस उत्पन्न हो सकती है। वहीं आपको को चक्कर आने से भी टाइनाइटिस हो सकती है। अगर हम रूट कोज को ठीक कर रहे हैं जिसकी वजह से ये आया, वो चाहे कान का इन्फेक्शन है, चाहे गले में रेशा है, तो ये ठीक हो जाएगा। तो होम्योपैथी क्या है, टेलर प्रिस्क्रिप्शन देती है। आपका प्रिस्क्रिप्शन आपके व्यक्ति विशेष के लिए होगा, उसमें आपके लक्षण के बेसिस पर होगा। इसमें हम सबसे पहले अगर एक दवा का नाम लें, उसका नाम है चाइना। जो चाइना है, जो अपनी मेन दवा है इसमें, जो चाइना में क्या है, पेशेंट को गर्जने या दहाड़ने जैसी आवाज़ें आती हैं कान में। अभी चाइना में अगर हम देखें, आदमियों के मुकाबले लेडीज़ बहुत ज़्यादा पेशेंट हैं। इनमें लेडीज़ खासकर वो पेशेंट हैं जिनको कि माहवारी बहुत ज़्यादा आती है, जिसके कारण कि अनीमिया या रक्तहीनता हो जाती है। जब रक्तहीनता होती है तो उनके कानों में शां शां की आवाज़ें आना पड़े। जिन लेडीज़ में बीपी बहुत कम हो, रक्तहीनता हो, उनमें चाइना खास दवा है। इसके बाद हम दूसरी दवा का नाम लेंगे, वो है सलीशिया। सलीशिया की जो दवा है उसमें एक व्यक्ति को विशेष को महसूस होगा जैसे कि उसके घर कान के आसपास में एक मक्खी भिन बना रही है। वो मक्खी भिन बनाने उसको परेशान करेगी बार बार। इस परेशानी के कारण वो बेचैन हो जाएगा। अभी इसमें क्या होता है, कान में जो पस बन रही है वो जो डिस्चार्ज हो रहा है वो पस जैसा बनेगा, और वो क्या है कि कान आपका बहने लग पड़ेगा। तो इन केसेस में आप सलीशिया यूज़ करो। सलीशिया इसमें उत्तम दवा है। अगर आपके कान में इन्फेक्शन हो और वहाँ से आपके पीक निकल रही हो, जब पस निकल रही हो। इसके बाद हम दवा का नाम लेंगे, वो है ग्रेफाइट। ग्रेफाइट जो दवा है, इसमें पेशेंट के कान में से अपना मांस झड़ रहा होता है। इसकी वजह से क्या होता है, वहाँ पर पपड़ियाँ जमी होती हैं मांस की, और इसमें अगर पपड़ियाँ जमी हुई हैं तो इसमें खारिश हो रही होगी। अगर हम देखें, ग्रेफाइट एक्जिमा की बहुत अच्छी दवा है। एक्जिमा शरीर के बाहर ही नहीं, कान के अंदर भी होने लग पड़ता है, जिसके कारण की खारिश होती रहेगी, जिसके कारण उसको भिन्न भिन्न तरह की आवाज़ें आएंगी। इसमें कोई व्यक्ति विशेष तरह की आवाज़ नहीं आएगी। और अगर आपके कान में अपना फ्लेक्स झड़ रहे हैं, जो पपड़ियाँ झड़ रही हैं, तो आपको ग्रेफाइट के बारे में सोचना चाहिए। इसके बाद हमारी नेक्स्ट दवा है जिसका नाम है बेलेडोना। बेलेडोना जो दवा है वो खासकर उस व्यक्ति विशेष के लिए जिसका सिर में टस टस चले, जब कानों में टस टस की आवाज़ आए जैसे कि कोई धमनी चल रही हो। इन पेशेंट में बेलेडोना उत्तम दवा है। बेलेडोना का पेशेंट को जब भी पेन में होगा, उसे गुस्सा बहुत आएगा, वो उसका दिल करेगा मैं जाकर अपना सिर दीवार से मारूं, मुझे आराम मिल जाए इससे। वो अपनी पेन से इतना दुखी है कि वो अपना सिर दीवार में भी मार सकता है। तो इन व्यक्तियों में बेलेडोना दवा है। इसमें गुस्सा बहुत ज़्यादा आएगा। इसके अलावा एक और दवा है जिसका नाम है सैलिसिलिक एसिड। सैलिसिलिक एसिड में क्या होता है, रोरिंग और रिंगिंग। रोरिंग होता है दहाड़ने जैसा, और रिंगिंग होता है जब गूंजना भी कहते हैं रोरिंग को, जा कान में घंटियों जैसा एहसास होता है। इसमें क्या होता है, घंटियों के एहसास के साथ लोगों को चक्कर आने लग पड़ते हैं। उन केसेस में सैलिसिलिक एसिड उत्तम दवा है। ये आज का हमारा टॉपिक पूरा हो गया है। आप इन फ्यूचर कोई टॉपिक के बारे में डिस्कस करना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट कर सकते हो। प्लीज़ सब्सक्राइब अवर चैनल, यहाँ सब्सक्राइब का बटन लगा हुआ है। अगर कोई भी आपको जानकारी लेनी है, आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करो। मैं तकरीबन हर कमेंट पढ़ता हूँ, तकरीबन हर कमेंट को रिप्लाई करता हूँ। ओके बाय।